जंगल के बीचों बीच एक विशाल और सुंदर राज्य था, सिंहगढ़। वहां का राजा था वीर सिंह, एक बहादुर, बुद्धिमान और दयालु शेर। उसकी दहाड़ से दुश्मन कांप उठते थे, लेकिन उसके दिल में सभी जानवरों के लिए सच्चा प्यार था। जंगल के हर जीव, छोटा हो या बड़ा, उसे अपना रक्षक मानता था। वीर सिंह हर सुबह सूरज की पहली किरण के साथ उठता, जंगल का निरीक्षण करता और देखता कि सब जीव सुरक्षित है या नहीं। वह कहता था, राजा का कर्तव्य केवल शासन करना नहीं, बल्कि अपनी प्रजा की रक्षा और सेवा करना है। इसलिए उसे सब राजा पिता कहकर बुलाते थे। एक साल ऐसा आया जब बारिश नहीं हुई, नदियां सूख गईं, पेड़ मुरझा गए और घास का नामो निशान मिट गया। जानवर भूखे प्यासे हो गए, हिरणों के बच्चे कमजोर पड़ने लगे और पक्षी दूर दूर तक पानी की तलाश में भटकने लगे। पूरा जंगल डर और निराशा में डूब गया। तब राजा वीर सिंह ने जंगल की सभा बुलाई। सब जानवर, हाथी, भालू, बंदर, खरगोश, लोमड़ी और मोर एक बड़ी चट्टान के नीचे इकट्ठा हुए। वीर सिंह ने गरजती आवाज में कहा, भाइयों, डरने की नहीं, करने की घड़ी है। हम सब मिलकर अपने जंगल को फिर से जिंदा करेंगे। हाथी को आदेश मिला, तुम अपनी सूंड से मिट्टी खोदकर तालाब बनाओ। बंदरों को कहा गया, ऊंचे पेड़ों से शाखाएं लाकर छाया बनाओ। खरगोश और लोमड़ी को जिम्मेदारी दी गई कि वे जंगल के हर कोने में जाकर पानी के निशान। कई दिन बीत गए, सूरज की गर्मी असहनीय थी, पर जानवरों ने हार नहीं मानी। एक दिन बंदर चीखते हुए आया, राजा जी, मैंने एक गुफा के अंदर से ठंडी हवा और नमी महसूस की है। राजा तुरंत अपने सैनिकों को लेकर वहां पहुंचा। सबने मिलकर खुदाई की और थोड़ी ही देर में पानी का सोता फूट पड़ा। सभी जानवर खुशी से उछल पड़े। वीर सिंह ने कहा, यही हमारी मेहनत का फल। हाथी ने उस जगह को गहरा कर तालाब बना दिया। मोरों ने चारों ओर पेड़ लगाए, बंदरों ने बेलें फैलाई और धीरे धीरे जंगल फिर से हरियाली से भर गया। नदियां फिर से बहने लगी, पक्षी गाने लगे और बच्चों की हंसी गूंज उठी। राजा वीर सिंह ने उस दिन एक नया नियम बनाया, जंगल का कोई भी जीव अकेला नहीं रहेगा, सब मिलकर एक दूसरे की मदद करेंगे। उस दिन शाम को जब सूरज डूबा तो पूरा जंगल एक सुर में गूंज उठा, जय हो हमारे वीर सिंह राजा की, जय हो सिंहगढ़ की एकता की। वीर सिंह मुस्कराया और बोला, राज्य ताकत से नहीं, प्यार, समझदारी और एकता से चलता है। उसके बाद से सिंहगढ़ जंगल हमेशा हरा भरा और खुशहाल रहा, और आज भी जब हवा पेड़ों से गुजरती है तो ऐसा लगता है मानो जंगल अब भी कह रहा हो, एकता में ही शक्ति है।